खांसी हुई है हव्या को, तो हम आए हैं गार्डन में उसके लिए अडुलसा वासा का लीव्स लेने, उसका जूस बना के उसको पिलाएंगे। लीव्स है अडुलसा। ये बारिश स्टार्ट हो चुकी है, वापस हम भीग चुके हैं और हम जा रहे हैं अब वापस घर। अडुलसा का पत्ता हमने ले लिया है, अब इसको हनी के साथ मिला के पिला देंगे और हो जाएगी सर्दी खांसी छूमंतर। कूटेंगे, देखो तैयार हो। थोड़ा सा हमें पानी मिल, अडुलसा का जूस पूरा तैयार। 1 चम्मच शहद इसमें मिला देना है, करना है। अडुलसा और शहद का कॉम्बिनेशन वाला